बनाने लग गया व्लॉग। हेलो गाइस, वेलकम टू माय अनदर ब्लॉग। और आप देख रहे हैं अपना भाई रावत। अभी आज का सीन कुछ ऐसा है कि आज जल्दी उठ गए थे क्योंकि आज श्राद्ध का लास्ट दिन है। तो आज के दिन सबका श्राद्ध बना, पापा नाना इन सब का एक साथ बनाते हैं। बस वो ही स्टार्ट करेंगे अब थोड़ी देर में, मतलब उसी की तैयारी चल रही है। देन फिर देखते हैं। चलो पहले जो काम है वो काम करते हैं, फिर मिलते हैं। आलू की सब्ज़ी तैयार है, बस पूरियाँ तल रहे हैं, पूरी तल चुके हैं और यहाँ पे खीर भी तैयार है। बस सब तैयार है। अब थोड़ी देर में पूजा स्टार्ट करेंगे, फिर पितरों को उनका खाना दिया जाएगा। बस चलो ये सब करते हैं, देन मिलते हैं। पितरों को खाना देंगे जो ये भाई दे रहे हैं। फिर इसके बाद हम खुद खाएंगे। अब देखते हैं, फिर कुछ काम है वो उस काम से निकलेंगे। चलो उनको दे दिया खाना, अब अपनी बारी खाने की। चलो खाना खाते हैं, देन मिलते हैं। निकल रहे, रेडी हुए हैं। पहले बाइक को आज तो वॉश कराने क्योंकि बहुत गंदी हो रखी है। और जो इसमें थोड़ा सा काम बचा है वो काम कराना है। थोड़ा ज़्यादा बड़ा काम है, थोड़े छोटे छोटे काम है वो कराने हैं। बस वहाँ निकलेंगे, पहले वॉश कराएंगे फिर वहाँ निकलेंगे। चलो मिलते हैं। राइटर साहब लोचा हो गया, हेलमेट भूल गया। क्या चेक कर रहे हैं? ये देखो बाइक, आप देख रहे हैं बाइक, देखो कितनी गंदी है। तो इसको वॉश करेंगे, फिर सीधा जो इसमें काम बाकी है वो काम करेंगे। दैन बस जा रही है अपनी बाइक। अब बॉस के लिए लग रही है बदन। वॉशिंग सेंटर से तो हम निकल गए, वॉशिंग करा के अब यहाँ पे आए स्टिकरिंग का कुछ काम कराना है, वो कराएंगे। यहाँ पे देखेंगे कि कितना बोलते हैं, क्योंकि ज़्यादा बड़ा काम नहीं, छोटे छोटे काम है। उसका कितना बोलते हैं, अगर ठीक बैठा बजट तो ठीक, नहीं तो कहीं और निकलेंगे। एक और जगह है वैसे स्टिकरिंग के लिए, पालिका बाज़ार लगता है मोती बाग में भी एक पालिका है, वहाँ जाके देखेंगे कि वहाँ पे कितना होता है। अगर इधर सही नहीं बैठा तो चलो देखते हैं। वहाँ तो काम नहीं हुआ, अब यहाँ से निकल रहे हैं। पालिका वही जहाँ बताया था मैंने, मोती बाग साइड, क्योंकि यहाँ पे VFX का काम हो ही नहीं रहा था। स्टिकर जो बनवाने थे वो स्टिकर नहीं बना पा रहे थे। वही बोले भाई मैं लिख दूँगा उसको, और अगर स्टिकर लगवाने उसके लिए आप कल आओ या परसों आओ ऐसा बोल रहा था। इसलिए यहाँ से निकल रहे हैं, अब वहीं निकलेंगे। देखते हैं वहाँ पे होता है काम तो ठीक है, नहीं होता तो वेट करेंगे। और क्या आगे पालिका भवन के पास है शॉप। अब यहाँ पे देखते हैं यहाँ पे काम होता है नहीं होता, जो स्टिकर बनवाने बनते हैं नहीं बनते। चलो ट्राई करें, क्या पता हो जाए। ठीक है ठीक। मेरा काम तो हो गया। मेरी बाइक में जो मुझे करवाना था, मतलब 3 चीज़ लिखवानी थी, वो तो हो गया। अब भाई के अंदर अपनी गाड़ी के बारे में, गाड़ी में भी उसने कुछ काम कराना होगा, उसके बारे में पता करने। बस फिर वो आएगा, जैसे वो आता फिर निकलते सीधा घर की तरफ। घर पहुंच गए। यहाँ पे आके क्या भाई का दिमाग खराब हो गया, पता नहीं बेफालतू में चीखता रहेगा छोटी छोटी बात पे। अब अब मम्मी बोल रही है मार्केट जाना है, एसएन जाना है। अब एसएन के लिए रेडी हो।
भूख लग रही है बहुत यार, भूख लग रही है। अनिद्रा को भूख नहीं लग रही? आगे कहते मेरे को तो लग रही है भूख। खा ले जा। चलो पता तो लग ही जाएगा कि क्या काम कराया, ज़्यादा नहीं कराया, कराना तो बहुत था पर वही था, उस पर टाइम था, उस पर टाइम ही नहीं था, उस पर और गाड़ियाँ थी, तो जितना हो सका उतना ही कराया। 3 चीज़ें करवाई है बस, 3 चीज़ें लिखवाई है बस, और भी चीज़ थी पर वो हुआ नहीं। अब उसके लिए देखो फिर से जाना पड़ेगा, जाएंगे उसके लिए फिर से। चलो मिलते हैं खाना खा के। चलो यार, एसन का तो मैंने अपना कैंसिल कर दिया, जा रहे हैं भाई और मम्मी जा रहे हैं, उन्हीं से सामान मंगा लीजिए जो मेरे को चाहिए। देखो लाते या नहीं लाते, मैं जब तक फ़ोन में एक थोड़ी सी प्रॉब्लम आ रही थी, एक 6 में उसके जैक में थोड़ी प्रॉब्लम सी आ रही थी, मतलब चार्जिंग केवल ना 2-2 दिन बाद 3 दिन ऐसे चल रही थी तो ख़राब हो जाती। तब दिखाने जा रहा हूँ कि क्या प्रॉब्लम है उसमें, कि जैक चेंज हो गया या कुछ और प्रॉब्लम है। चलो वैसे नीचे आ रखे हैं मेरे 2 दोस्त। बोले मस्ती में डोले। बढ़िया भाई, लोग बना रहा है नहीं। फिलहाल तो जा रहे हैं घूमने, और दोस्त आ रहे हैं, उन दोस्तों से मिलेंगे, फिर उसके बाद फिर का जाएंगे फोन को दिखाने, दैन को देखते जाएंगे अंदर। कहाँ गए? अभी आए हम अनुपम के साथ के अगेन। यहाँ तो चल रही आस्की। अब यहाँ पे थोड़े और दोस्त मिलेंगे हमारे, एक या 2 और दोस्त मिल सकते हैं। लाया तब देखो जेन्युइन आदमी हो। ये बनाने लग गया व्लॉग। यहाँ पे हम करने आए हैं, बंद हो जाओ स्कैम। अभी वीडियो कैच करते हैं, जब स्कैम जब तुम आए जब तुम लगे, क्योंकि हम जगह बनाते हैं। वहाँ अनुपम से निकल के तब आ रहा कि मुनीर का कोई फ़ोन का काम कराने, जिस शॉप पे जाना तो शॉप वाले भैया तो है नहीं, उनकी दुकान बंद हो गई, वो जल्दी बंद कर देते हैं। तो अभी बस एक मेरा ठंडी जो कैमरा का टेम्पर्ड होता है वो मेरा ख़राब था, मतलब ख़राब क्या वो निकल गया था, टूट सा गया था, तो वही चेंज कराने आया हूँ अभी। तो चलो देखते हैं, चेंज कराएंगे फिर देखेंगे थोड़ा और, किसी तरह घर निकलते हैं। घर का तो पता नहीं, घूमेंगे अभी थोड़ा देर। फाइनली गाइस घर तो आ गए, घर पहुंच गए हैं। अभी घूमे फिरे, ज़्यादा कुछ नहीं किया, दोस्तों से मिले, बहुत टाइम हो गया दोस्तों से मिले। अब टाइम हो रहा है 9:45। देखो क्या पता घर वाले कुछ बोले, वो तो पता लगेगा घर जाके। Yes, bro. Open the gate, brother. कवर सूख गया? पकड़, हेलमेट पकड़, चाबी पकड़। कवर धोया था, मुझे लगा सूखा नहीं होगा बारिश की वजह से, चलो सूख गया। बाइक में कवर को भी डाल देंगे। सॉरी क्या बोल दिया मैंने, बाइक पे कवर डाल देंगे, पता नहीं क्या बोल दिया मैंने। और हाँ देखो घर वाले क्या क्या लाए हैं, मेरे लिए कुछ लाए नहीं लाए, बस मैंने इस पर टेम्पर लगाया और उसके लिए नया कवर ले सका। जो पुराना कवर था, जिसका पुराना कवर था वो ख़राब हो गया, टूट सा रहा था। 13 के लिए देखा कवर पर मिला नहीं, जो मतलब पुराने कवर थे, ज़्यादा खास नहीं लगे थे। 13 के लिए लिया नहीं, पर इसके लिए भी लेना पड़ेगा, क्योंकि ये कवर, इसका कवर जो है थोड़ा ख़राब सा हो रहा है, लाल लाल सा हो रहा है। देखो और क्या, ये मंदिर आए,
और एसन से क्या क्या लाए हो? ऐसे नहीं है भाई, कल जाएंगे। अभी मेरा पबला काट दिया है, मुझे लगा एसन से मेरे सामान आया होगा। अभी बोल रहे कल जाएंगे। ये मंदिर लाए हैं बस आज तो। चलो कुछ तो लाए। ये देखो बाहर बाहर धूप निकलनी है तो ऐसी हालत है कमरे की, हर जगह कपड़े सूख रहे हैं, यहाँ बैग सूख रहा है मेरा। चलो गाइस इस ब्लॉग को इधर ही एंड करते हैं और मिलते हैं अनदर ब्लॉग में। बाय बाय, टाटा, सी यू।